छत पर पहुंचते ही सबसे पहले ये नज़ारा देखने को मिलता है और आज का मौसम कुछ ऐसा हो रहा है कि ठंडी ठंडी सी हवा भी चल रही है और बादल इतने ज्यादा हो रहे हैं, एकदम से कभी इधर से कभी उधर से काले काले बादल आ रहे हैं। पता नहीं भगवान को अब की बार क्या मंजूर है, कुछ काम करने ही नहीं दे रहे। रोज रोज धड़ाधड़ आ जाते हैं और बरसने लग जाते हैं बादल काले काले। और मैं भी दौड़कर आ गई हूँ क्योंकि इतना सारा कचरा वगैरह पड़ा हुआ था और ढेर सारी मिट्टी भी पड़ी थी। तो बस मैंने सोचा कि इसे ग्रो बैग में भर लेती हूँ। होल तो मैं बाद में भी कर लूंगी ग्रो बैग। बस मैंने सबसे पहले तो कचरा भर दिया इस ग्रो बैग में, जो मैंने छिलका विलके से इधर उधर से झाड़ू लगाकर इकट्ठे किए थे और बेले वेले ये पत्ते हटाए थे टहनियां, और इनको भरकर नीचे ऊपर कुछ मिट्टी भी बीच बीच में मिक्स हो गई। और जो ये सूखने के लिए डाली हुई थी इसको भी मैंने बस ऊपर से थोड़ा सा डालकर और ऊपर मैंने खाद वाली मिट्टी इसमें मिक्स करके डाल दी। अब ये पत्ते वत्ते नीचे गलकर सड़कर और खाद बन जाएंगे। और ऊपर मैंने ये जो गोबर खाद वाली मिट्टी डाली है इसमें सब्जियां लगा दूंगी। इसी तरीके से मैं सारी सब्जियां लगा